एक घने जंगल में, जहाँ पेड़ों की शाखाएं आसमान को छूती थीं और हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी, वहीं रहता था एक बहुत चालाक तोता। उसका नाम था मिट्ठू। मिट्ठू सिर्फ बोलने में ही नहीं, बल्कि दिमाग से भी बेहद तेज था। उसी जंगल में रहता था एक शातिर और चालाक कौवा रहता था। उसका नाम था कालू। दोनों एक दूसरे को जानते थे, लेकिन भरोसा वो बिल्कुल नहीं करते थे। एक दिन सुबह सुबह मिट्ठू आम के पेड़ पर बैठा मीठे आम खा रहा था। वाह, कितना स्वादिष्ट आम है। अगर ऐसा रोज खाने को मिल जाए तो मजा ही आ जाए। तभी वहां उड़कर आया कालू कौवा। अरे मिट्ठू भाई, अकेले अकेले मजे कर रहे हो? अरे कालू, तुम कब आए? आओ साथ में आम खाओ। लेकिन मिट्ठू अंदर ही अंदर जानता था, कालू पर भरोसा करना खतरे से खाली नहीं। ये तोता बहुत होशियार है, लेकिन आज इसे बेवकूफ बना कर ही रहूंगा। मिट्टू, क्या तुम्हें पता है, जंगल के पास वाले खेत में बहुत मीठे मीठे अनार लगे हैं। सच में? लेकिन वहाँ तो किसान रहता है। अरे मैं हूं ना, मैं रास्ता जानता हूँ, चलो मेरे साथ। मिट्ठू समझ गया, कुछ तो गड़बड़ है। कालू जरूर कोई चाल चल रहा है, लेकिन मैं भी कम नहीं हूँ। ठीक है कालू, चलते हैं, लेकिन पहले तुम रास्ता दिखाओ। दोनों उड़ते हुए खेत की ओर निकल पड़े। जैसे ही वे खेत के पास पहुंचे, वहां जाल बिछा हुआ था। बस मिट्टू, यहीं उतर जाओ और मीठे मीठे अनार खाओ। कालू चाहता था कि मिट्ठू जाल में फंस जाए और वो अकेले सारे अनार खा सके। ये जमीन कुछ अजीब लग रही है। मिट्ठू ने तुरंत चाल समझ ली। कालू, तुम पहले जाओ, तुम तो कहते थे रास्ता सुरक्षित है। अरे नहीं नहीं, तुम जाओ पहले। अब दोनों एक दूसरे को नीचे भेजने लगे। अचानक हवा चली और जाल थोड़ा हिल गया। कालू, ये जाल है, तुम मुझे फंसाना चाहते थे। वो मैं बस। दोस्ती में धोखा नहीं होता कालू। तभी किसान वहां आ गया। अरे, फिर से पक्षी आ गए। दोनों डरकर उड़ गए। मिट्टू, मुझे माफ कर दो, मैंने लालच में आकर गलत कर दिया। कालू, तुम तो मुझे मारना चाहते थे, पर गलती हर कोई करता है, लेकिन उसे मानना जरूरी होता है। ठीक है, लेकिन याद रखना, चालाकी और धोखा हमेशा नुकसान देते हैं। चालाक तोते ने अपनी समझदारी से खुद को बचा लिया और शातिर कौवे को भी सही रास्ता दिखा दिया। धोखा और लालच हमेशा नुकसान पहुंचाते हैं।